चालू हुआ। आ जाओ नज़दीक। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू शेख तैयब फिशिंग। देखो आज हम मरेल का शिकार करने आए। बेहतरीन शिकार। अच्छा हुआ। बताओ। थैली में डालो, थैली दे निकालो उसे। इसमें डुबाओ तुम अंदर। ऐसा लाक खोल दो। ऊपर करो लाक। ऊपर ऊपर ऊपर, इसको ऊपर करो। हाँ ऊपर करो। करो। नहीं हो रहा। ऐसा नहीं। अरे खत्म। पकड़ लो, जीती जाओ। ठीक है। नहीं इतना पीछे नहीं, बस है। निकाल रहा हूँ। अहमद थैली लाओ। हाँ नज़दीक आके निकल। मारा मारा। तो गाइस मिस हो गई मच्छी, इंशाल्लाह और देखेंगे। बड़ी थी भाईजान, बहुत बड़ी थी। नज़दीक तक आगे चले गई। साइज बहुत बेहतर था गाइस। देखो गाइस, नज़दीक आओ, नज़दीक आओ। जूम करो उसको पूरा, उधर नज़दीक लो। मच्छी की तरफ। देखो गाइस, देखेंगे बराबर।
देखो गाइस गिरी। देखो गाइस यहाँ पे झलक दी मच्छी, इंशाल्लाह देखेंगे मरेली से बराबर ये जगह। रहमान तीनों रहने लाओ थैली लो। निकाल रहे हो इन्हें थी वो नहीं बोलता निकाला चलो। देखोगा वहाँ निकालो मच्छी की तरफ।